أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا درود بھیجیے گا محمد و آل محمد پر محمد فرج خدا متعال کا بے پناہ شکر خدا متعال کا انتہائی متوازعانہ شکر اس نے ہمیں ایک بار پھر زندگی میں موقع نصیب کیا سید الشہداء کی عزاداری میں شریک ہو سکوں. ہم سب جانتے ہیں کہ دنیا میں ساری حقیقتیں آنکھوں سے نظر نہیں آتی. بہت سارے حقائق دنیا میں ایسے ہیں کہ جو حقیقت ہیں ہمیں پتہ ہے کہ ہیں لیکن آنکھوں سے نظر نہیں آتے. آپ جو یہاں پہ تشریف فرمائیں ہم اور آپ سب جانتے ہیں کہ ہم سب کے ساتھ فرشتے موجود ہیں. کس نے اپنی آنکھوں سے دیکھی؟ اسی طرح بہت ساری حقیقتیں اہل بیت اطہار علیہ السلام نے اپنی روایات کے ذریعے سے ہمیں بتائی ہیں جن کو ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ پاتے لیکن وہ حقیقتیں جو روایتوں میں بیان ہوئی ہیں. عزاداری سید الشہداء ان حقیقتوں میں سے ہے جو شاید ہمیں اپنی آنکھوں سے نظر نہیں آتی. اس کی روح کیا ہے، اس کا اثر دنیا پہ کیا ہے، اس کا اثر آخرت پہ کیا ہونے والا ہے، جو سید الشہداء کے غم میں، سید الشہداء کے اس پیغام میں سید الشہداء کا ساتھ دے، سید الشہداء اس کا کہاں کہاں ساتھ دینے والا. یہ آنکھوں سے تو نظر نہیں آئے گا ظاہر، یہ تو وہ ہے جو ہمیں آہستہ آہستہ اپنی زندگی میں سمجھنا ہوتا ہے، اپنے تجربوں سے دیکھنا ہوتا ہے. کچھ چیزیں جو ہم اپنی آنکھوں سے، اپنی عقل سے سمجھ سکتے ہیں، جیسے میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ بھئی دنیا میں کوئی واقعہ اس طرح سے یاد نہیں کیا جاتا ہے. تو اگر لوگ یاد کر رہے ہیں تو وجہ کیا ہے، کیوں یاد کر رہے ہیں؟ ایک سال روئے، دو سال روئے. آپ کے بزرگ یہاں تشریف فرمائیں، ساٹھ ساٹھ سال کی عمر کے، ستر سال کی عمر میں، کیا ستر سال انہوں نے گریہ نہیں کیا؟ اب اگر ان سے کوئی یہ پوچھے کہ مثلا آپ اپنی زندگی میں ستر سال گریہ کر چکے، اب اور گریہ نہیں کریں، کیوں ایسا ہے؟ کیوں غم میں شریک ہونا چاہتے ہیں؟ کیوں اس عزا کے اندر آنا چاہتے ہیں؟ اور یہ کیا اکیلے ہیں؟ معاملہ یقین مانی، اگر معاملہ صرف یہ ہوتا نا چار خاندان ہیں جن کے اندر ایک رسم ہے تو یہ سب ختم ہو چکا ہوتا.
अगर ये आसमान की तरफ से मदद ना उतर रही होती अल्लाह की तरफ से, रिश्तेदारी बाकी नहीं रहनी थी। अल्लाह ने तो गोया वादा कर लिया कि ज़िक्र हुसैन बाकी रहेगा। और निशानियाँ क्या हैं? सादा तरीन निशानी खाके शिफा, खुदा ने मिट्टी में शिफा डाल दी। लोगों को अपनी आंखें खोलनी पड़ी इस बात पर कि मिट्टी भी शिफा दे रही है, मिट्टी रंग तब्दील कर रही है। इतने मौजज़े किए खुदा ने सैयदुश्शुहदा के नाम पर, इतने मौजज़े किए कि 1400 साल हो गए अब लोगों का जज्बा ख़त्म नहीं हो रहा। वो जो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया था, अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम ने इसरार फरमाया था कि इमाम की शहादत में ऐसी हरारत उठेगी जो कभी ख़त्म नहीं होगी। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह 1400 साल के बाद हमारे लिए जुमला समझना कितना आसान। अगर हम कहीं होते 61 हिजरा, 62 हिजरा, 63 हिजरा में तो ये जुमला समझना नामुमकिन होता कि इमाम की शहादत कैसी हरारत बनाएगी जो क़्यामत तक चलेगी। अब अल्हम्दुलिल्लाह वाज़ह है, जाओ देख लो। तो खुदा का शुक्र बजा लाएंगे इस नेमत के ऊपर, इस दुआ के साथ कि खुदा से इल्तिजा करेंगे, इल्तिमास करेंगे, खुदाया बेहक़ इमाम हुसैन इस आज़ादारी मुख्तसर को जो हम तेरे नबी के नवासे के नाम पे अंजाम दे रहे हैं हमसे कबूल फरमाओ। खुदाया क़यामत तक हमारी तमाम नस्लों को सैयदुश्शुहदा और ख़ानदान इज़्ज़त व तहारत के जानिसारों में करार फरमा। इंशाअल्लाह इन्हीं आज़ादारियों के सदक़े में, खुलूस और पाकिजगी के सदक़े में उनके वारिस के ज़हूर का दिन देखना नसीब फरमा, उनकी नुसरत की शहादत नसीब फरमा। खुदाया हमारी मौत इस राह में शहादत करार फरमा। तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए और एक बार फिर वक्त के इमाम के हुज़ूर अदा एहतराम आर्ज़ तस्लियत के लिए दुरूद भेजें मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। लुत्फ़ खुदा के उसने हमें दीन के ऊपर गौर फिक्र की सआदत दी। अल्लाह के नबी से हमारे पास रिवायत मौजूद है कि खुदा जब किसी बंदे को नवाज देता है, सआदत देता है, तो उसे दीन में गौर व फिक्र का मौका दे देता है। बहुत सारे लोग हैं दीन के बारे में कुछ सोचना नहीं है, दुनिया के पता नहीं कौन कौन से इल्म हासिल करने के लिए अपनी तमाम जमा पूंजी कुर्बान करने को तैयार हो जाएंगे लेकिन 10 मिनट दीन को नहीं दे पाएंगे। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब खुदा किसी बंदे पे एहसान करता है तो उसे दीन के बारे में सोचने का मौका दे देता है। और मैं हमेशा अपने जहन में सोचता हूँ अगर हमारा जवान, हमारा बच्चा दीन के बारे में तनकीद के लिए भी सोचे, क्रिटिसिज्म के लिए भी सोचे, मैं कह रहा हूँ ये भी मुसबत है, ये भी मुसबत है, ये भी पॉजिटिव। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हमारा दीन सॉलिड फाउंडेशन के ऊपर है। अगर कोई दीन पर सोचना शुरू कर दे तो मैं यकीन से कह रहा हूँ अगर इम्पार्शल होके सोचे, बेतरफ बन के सोचे, यकीनन दीन को हासिल करेगा। अगर अपनी अकल को इस्तेमाल करें यकीनन दीन तक पहुँच जाएगा। क्यों? दीन की बुनियादें बहुत मजबूत हैं, दीन के अंदर अक्ल इतने बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल हुई है कि यकीनन दीन की हकीकत तक पहुंचेगा, लेकिन सिर्फ एक कोशिश करनी होगी उसे, उसको गैर जानिबदार रहना होगा। पहले से आंखों पे पट्टी चढ़ा ले कि मैंने मना करना है, हाँ फिर कोई नहीं मनवा सकता इससे। तो पहले से इनकार किए बैठा हो उससे कोई कुछ नहीं मनवा सकता, मगर ये कि कोई मौजज़ा देख ले फिर कोई खुदा उसकी ज़िंदगी में कोई मौजज़ा ले आए तो शायद मान ले। तो अगर इम्पार्शल हो, गैर जानिबदार हो, यकीनन दीन तक पहुँचेगा। अब हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए? थोड़ी देर पहले मैंने महफिल की मजलिस में भी अर्ज़ किया मुझे कि सिर्फ आज़ादारी में सवाब के नाम पर शरीक हों और चले जाएं, ये ना करें। सवाब बहुत है, बहुत अहम है, सबको उस सवाब की ज़रूरत है, लेकिन सैयदुश्शुहदा का मिशन उस सवाब से ज़्यादा है। मिशन में शिरकत करें और ये जो हमारी और आपकी मजालिस हों ये हमें और आपको सैयदुश्शुहदा की सब एक कदम और लेकर जाएं। ये जो एक कदम और लेकर जाएं ये बात बड़ी अजीब बात है। क्यों? बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है, बदकिस्मती से ऐसा होता है दीन के अंदर
लोग दीनी काम में शिरकत करते रहते हैं, शिरकत करते रहते हैं, उनके इल्म की सतह नहीं बढ़ती, अमल की सतह नहीं बढ़ती, दीन के लिए जज्बे में इजाफा नहीं होता। हम ये नहीं चाहते, हम चाहते हैं सीखें, हम चाहते हैं सीखें, हमारे दीन के अंदर शऊर में भी इजाफा हो, हमारी फहम में भी इजाफा हो। लिहाजा हम हमेशा कोशिश करते हैं मौजूआत ऐसे मौजूआत हों जिनसे हम कुछ हासिल करके जाएं। सिर्फ तारीखी मौजूआत ना हो कि 1400 साल पहले एक वाकया हुआ, मैं उसके ऊपर आपके सामने 10 दिन तहकीक कर दूं और आपकी ज़िंदगी में कोई असर ना पड़े। नहीं, ये नहीं होना चाहिए। तारीख का वाकया भी हो तो ज़िंदगियों के ऊपर असर डाले, अमल की तरफ लेकर जाए, डेवलपमेंट की तरफ लेकर जाए। और इसमें जो ख़तरा मेरी नज़र में है वो भी मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ, दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एहसान मोहतरम, मैंने अपनी ज़िंदगी में हमेशा ये देखा है, अब तक जो समझा है, अगर कोई चीज़ प्रोडक्टिव हो, कारामद हो, वो अपने आप को मनवा लेती है, वो पहुंच जाएगी। कारामद होनी चाहिए। माजरा चाहता हूँ, मैं बाद अवत मिसालें बिल्कुल रोड के ऊपर से लेकर आने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको आपको समझने में जितनी आसानी हो सकती है वो हो जाए। अब आपके मुल्क के अंदर ऑफिशियली जो ड्राइविंग है उसमें ड्राइविंग सीट लेफ्ट हैंड पे होनी चाहिए, होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? लेकिन अब तक मैं जितनी गाड़ियों में बैठा हूँ उन सब में सीट राइट हैंड पर है। ये क्या हो रहा है? क्या इस मुल्क के अंदर ऑफिशियली ये नहीं था कि आपने ड्राइविंग सीट लेफ्ट हैंड पे रखनी थी, तो आपने सारी गाड़ियां वो क्यों ली जिनमें सब में राइट हैंड पर आ रही है? तो आपके पास एक जवाब होगा, देखिए मौलाना ये गाड़ी अच्छी भी है सस्ती भी है, हमारा काम पूरा हो रहा है, हमें क्या ज़रूरत है हमें एक ऐसी चीज़ के ऊपर जाए जो बहुत महंगी है, इससे बेहतर भी नहीं है वो, क्यों जाए? बात सही है। हमें और आपको अपनी ज़िंदगी में क्या चीज़ एक्सेप्ट करनी होती है? प्रोडक्टिविटी, चीज़ कारामद होनी चाहिए। कारामद नहीं होगी आप लाख उसका ढंडोरा पीटो, एक साल बिक जाएगी दूसरे साल नहीं बिकेगी, मामला ख़त्म। अब मैं आपसे पूछता हूँ, खुदा ना करे नाऊज़ बिल्ला, चले आसान मिसाल दूँ जिसमें नाऊज़ बिल्ला की ज़रूरत ना पड़े, फ़र्ज़ करें आपके पास एक गाड़ी है जो इंतहाई ख़राब है, गलत बात है लेकिन नाऊज़ बिल्ला तक ना लेके जाऊँ कोई इतनी मुसीबत भी नहीं हो जाता है भाई, तो एक गाड़ी आपके पास जो अच्छी नहीं है ख़राब है, आपने पूरी ज़िंदगी उस पर गुजार ली है, आपके बच्चे इस गाड़ी को बाकी रखेंगे? नहीं। उनके बच्चे उस गाड़ी को बाकी रखेंगे? नहीं नहीं। अगर आपके बच्चे ने तकल्लुफन अपने बाप की निशानी के तौर पे बाकी रख भी लिया, उसके बच्चे बाकी नहीं रखेंगे। क्यों बाकी नहीं रखेंगे? क्या फ़ायदा रख के क्या करो? जगह भी घेर रही है, मेंटेन भी करनी पड़ती है, काम तो इसने कुछ करना नहीं है। कबूल है ये बात या नहीं है? अब मैं सिर्फ एक बात आपसे पूछूंगा, अगर आपका दीन कारामद नहीं हुआ तो क्या होगा? मैं इस तकल्लुफ में शायद दीन को ले चलूं कि मेरे बाबा ने सारी ज़िंदगी दीन पे काम किया था, मेरी बेटी की औलाद नहीं लेगी। सिर्फ एक रास्ता है, ये साबित कर दो दीन कारामद है, दीन किसी काम का है, और ऐसा कोई काम करेगा दीन जो दीन के अलावा कोई नहीं कर सकता, फिर ये बच्चे कहीं नहीं जाएंगे, फिर ये बच्चे दीन पे रहेंगे। तो अब जो भी मैं और आप दीन में बच्चों की तरबियत करने वाले हैं, जब यहाँ पे भी दीनियात सेंटर है, बच्चे आते हैं यहाँ पे, मदरसा मौजूद है, इन सब से मैं एक बमला अर्ज़ करूँगा, सबसे अहम काम बच्चों को ये बताना है कि दीन तुम्हारे क्या काम आएगा।
काम क्या आना है इस दीन में, अगर आप ये बता सके और इनको ये पता चल गया कि हाँ भाई दीन काम आता है और ऐसा काम आता है जो कोई और चीज़ काम नहीं आती है, ये कहीं नहीं जाएंगे, ये दीन पर रहेंगे। लेकिन खुदा न करे नाऊज़ु बिल्लाह अगर आप ना सिखा सके। अच्छा आप कहेंगे मौलाना क्या ऐसा हो सकता है कि हम ना सिखा सकें? हो सकता नहीं है, हो गया है, हो गया है। मैं भी मिसाल अर्ज करता हूँ आपकी खिदमत में, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जितने भी लोग यहाँ तशरीफ़ फरमाएं और जो लोग कहीं देख रहे होंगे एक आध या जो बाद में कहीं दो चार और देखेंगे, इनमें से कोई है जिसने ये ना सुना हो कि कुरान पढ़ना अच्छी बात है? बचपन से सुन रहे हैं कुरान पढ़ना अच्छी बात है, अच्छी बात है या नहीं है? सबको मालूम है अच्छी बात है, सब पढ़ते हैं, क्यों नहीं पढ़ते? क्या कुरान में नऊज़ु बिल्लाहि तआला इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, इसमें कोई शुबा है क्या? ला रैबा फी, ला रैबा फी, अल्लाह की किताब है, इसकी बरकतों में कोई शुबा है क्या? नऊज़ु बिल्लाहि तआला, इससे ज़्यादा बबरकत कौन सी किताब आएगी? तो तुम फिज़िक्स और केमिस्ट्री तो पढ़ते हो और कुरान नहीं पढ़ते, इसका मतलब क्या है? तो फिज़िक्स और केमिस्ट्री और फ्रेंच की कारामदियत पे तो यकीन आया है, कुरान करीम की कारामदियत पे यकीन नहीं आया, इसकी प्रोडक्टिविटी पे यकीन नहीं आया, नऊज़ु बिल्लाहि तआला। अब नहीं पढ़ रहे? हाँ नहीं पढ़ रहे, चलो नहीं पढ़ रहे थे। मैं एक और बात पूछता हूँ, इसका अफसोस करते हैं कि हम नहीं पढ़ रहे? कुछ करते हैं, कुछ वो भी नहीं करते, इसका मतलब क्या है? वो जो अल्लामा इकबाल ने एक जगह कहा था, एहसास से ज़ियां जाता रहा, अब तो नुकसान का एहसास भी ख़त्म हो गया। ये क्यों ऐसा हुआ? इसको हम नहीं समझा सके कि बेटा कुरान पढ़ना मुफीद है, हम नहीं बता सके फ़ायदा है क्या, जो नहीं बता सके, एक नस्ल ने पढ़ा, दूसरी नस्ल ने कम किया, तीसरी नस्ल ने खुदा हाफिज़ कहा, चौथी नस्ल को अफसोस भी नहीं हो रहा कि हम खुदा हाफिज़ कह चुके हैं। अब और दूसरी मिसालें आप जितनी डालना चाहें डालते रहिए, जितनी बढ़ाना चाहें बढ़ाते रहिए। एक मिसाल और आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, एक बार फिर दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर एहसान मोहतरम। हर इंसान अपनी जवानी में जो सीखता है वो उसके लिए बहुत अहम होता है, ये हम सब के साथ होता है। मसलन यहाँ पे जो लोग बैठे हैं उनसे पूछें भाई सबसे अच्छा खतीब कौन सा था, तो जो बुज़ुर्ग होंगे वो अपनी जवानी के किसी खतीब का जिक्र करेंगे, और उसके बाद कोई नहीं आया फिर क्या, उनके नज़दीक कोई नहीं आया। हर इंसान यही करता है, अपनी जवानी में रहता है। मेरी जवानी में जो सबसे बड़ी शख्सियत मेरे सामने आई, ज़ाहिर मासूमीन अलैहिस्सलाम को मैंने तो नहीं देखा, दर्द तो नहीं किया, जो मेरी आंखों के सामने सबसे बड़ी शख्सियत आई वो आयतुल्ला खुमैनी की शख्सियत आई मेरी जवानी में। तो मैंने कोशिश की कि देखूँ भाई ये जो इतनी बड़ी कामयाबी इन्होंने हासिल की, अब ज़ाहिर ये कामयाबी कोई हर रोज़ तो नहीं मिल रही होती, जो सदियों में ऐसे लोग आते हैं जो इतनी बड़ी बड़ी कामयाबियां लेते हैं, इतनी बड़ी कामयाबी इन्होंने ले ली, ये इतनी बड़ी कामयाबी ली कैसे? तो जाहिर है कि इनकी पर्सनैलिटी में, इनकी प्रैक्टिसेस के अंदर कोई चीज़ होगी जो इतना बड़ा काम करके चले गई। तो मैंने हिसाब किया कि इनका रोज़ाना का शेड्यूल क्या था, ज़िंदगी कैसे गुजार रहे थे। अच्छा एक बड़ी अजीब बात है, एक दफ़ा इनको दिल का एक आरज़ा हुआ, दिल में तकलीफ़ हुई, तो बड़े बड़े स्पेशलिस्ट ज़ाहिर है वहाँ पे मौजूद हो गए, वो आए, उन्होंने कहा कि सर आप अपना सारा शेड्यूल हमें लिख के दें। कहा भाई आप क्या करेंगे? कहा हम ये तय करेंगे आपका शेड्यूल देख कर के उसमें आपकी मूवमेंट जितनी है उसमें आप कितनी कैलोरीज कंज्यूम कर रहे हैं, तो फिर हम उतना ही आपको खाना खिलाएँगे।
ताकि आपकी उन कैलोरीज़ के हिसाब से ही आपको खाना मिले, उससे ज़्यादा ना हो उससे कम ना हो, आपकी सेहत सही रहेगी। तो ये नहीं लिखिएगा कि मसलन मैं इबादत करता हूँ, बताइएगा इबादत कौन सी करते हैं, तो फिर हम उसको देखकर आपको बताएंगे कि आपको खाना कैसा खाना चाहिए। उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने सारे दिन का अपना एक एक शेड्यूल लिख दिया। बहुत मुनज़्ज़म इंसान थे, बहुत मुनज़्ज़म इंसान, यानी वो जो हम लोग कदीम ज़माने में सुनते थे कि मसलन फला आदमी की मूवमेंट से लोग अपनी घड़ियाँ सही करते थे, वो इस टाइप के इंसान थे, बहुत ऑर्गेनाइज्ड। उन्होंने एक एक का लिखा, मैं इतने बजे यहाँ से निकलता हूँ कमरे से, उस कमरे में जाता हूँ, फिर मैं ये करता हूँ, फिर मैं वो करता हूँ। सुबह अजान के करीब के 2 घंटे उन्होंने कहा ये मैं जाग रहा होता हूँ, दैट्स इट, ये मैं जाग रहा होता हूँ। तो डॉक्टर्स ने कहा कि हमने आपसे अर्ज़ किया था कि आप ये बताइए कि आप कौन सी इबादतें करते हैं, तो उन्होंने कहा कि ये 2 घंटा मेरा मामला है, इसको छोड़ दो। अब मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, आयतुल्लाह खुमैनी बिजी थे या बिजी नहीं थे? भाई पूरी इतने बड़े मुल्क के हेड ऑफ द स्टेट थे, और मुल्क तो छोड़ो, इतने मुसलमानों के रहनुमा थे वो, एक एक मुसलमान की तरफ तवज्जो देते थे, कौन किस हालत में है, कौन क्या कर रहा है, किस तरीके से जी रहा है, किस तरह से मुश्किलात गुजार रहा है। तो बिजी थे या नहीं थे? बहुत बिजी थे, हमसे ज़्यादा बिजी थे। हम क्या कर रहे हैं, बेरोजगार बेकार लोग हैं, वो बहुत बिजी थे। वो इतनी बिजी लाइफ में 2 घंटा किस काम के लिए निकालते थे? सुबह ही सुबह 2 घंटे। जो उनके साथ रहते हैं वो बताते हैं कि आयतुल्लाह एक दिन में 7 मरतबा कम से कम कुरान करीम पढ़ते थे, 7 मरतबा। तो एक दफ़ा उनकी आंखों में कुछ प्रॉब्लम हुई तो उनके ऐनक चेंज हुआ, उसके बाद डॉक्टर ने उनसे कहा कि भाई अब आपकी आंखें एक ऐसी जगह पे आ रही हैं कि अब आपको शायद कुरान करीम पढ़ने को ना मिले, आपको सुनना होगा। तो उन्होंने डॉक्टर से कहा कि मैंने आंखें कुरान पढ़ने के लिए रखी हैं, आप मुतमइन रहें, अगर ये पढ़ने से जा रही हैं तो जाने देने, कोई मसला नहीं, ये मैंने आंखें पढ़ने के लिए रखी हैं। इनको दीन में कौन सी चीज़ नज़र आई है, क्या मिला इनको दीन में कि ये छोड़ने को तैयार नहीं है? ना छोड़ने को तैयार नहीं है, बताने को भी तैयार नहीं है कि कर क्या रहे। अच्छा अब हमारे साथ क्या मुश्किल है, वो तो मेरे साथ, आपका मैं जिक्र क्यों करूं? भाई मेरे साथ तो ये मुश्किल है कि अगर मैं 1 रकत नमाज थोड़ा ज़्यादा पढ़ लेता हूं तो सोचता हूं खुदा आज मैंने तेरी बड़ी इबादत की आज। उनको क्यों ये एहसास नहीं आता और हमें क्यों आता है? इसका मतलब ये है कि उन्हें दीन से कुछ मिल रहा था जो खुदा ना करे नऊज़ बिल्ला हम जैसों को नहीं मिल पा रहा। तो अपने अंदर सबसे ज़्यादा मेहनत इस बात पर कर लें दीन से मिलना क्या है, दीन से लेना क्या है। मैं एक वाक़ आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, बहुत मेरे ऊपर बड़ा अच्छा असर पड़ता है इस वाक़े से। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, यूँ बयान करते हैं। मैं, मेरा भी हाफ़ज़ा बहुत अच्छा नहीं रहता तो कभी वाक़े को थोड़ा बहुत तब्दील कर देता हूँ, भूल जाता हूँ चीज़ों को, लेकिन जो कोर वाक़या है वो ये है कि कोई आरिफ थे। अब वो आरिफ मशहद के ही रहने वाले थे या सफ़र पे मशहद से आए थे, मेरे जहन से निकल जाता। तो वो मशहद में आए और उन्होंने वहाँ पे खादिमों से कहा, ये 50 साल 60 साल पहले की बात होगी मेरे ख्याल में, तो वहाँ खादिम से कहा कि भाई ये दरवाज़ा खोलो, मुझे छत पर जाना है, उनको छत पर जाके कोई अमाल करने थे। तो उसने कहा कि सरकार अभी तो बर्फ़ आई हुई है, अगर आप ऊपर जाएंगे तो आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा। उन्होंने कहा मुझे ये इबादत करनी है, मेरा दरवाज़ा खोल दो और तुम मेरे बारे में बेफिक्र हो जाओ, मुझे कुछ नहीं होने वाला। उसने कहा ठीक है मैं खोल देता हूँ। छत बहुत ऊंची है वहाँ पे, आपने देखा होगा, आप सब माशाल्लाह मुशर्रफ़ हुए हैं मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। उन्होंने छत का दरवाज़ा खोल दिया, ऊपर चले गए।
अच्छा उन्होंने कह दिया था इसको नीचे से बंद कर देना, वरना सब चले जाएंगे ऊपर, तो उन्होंने दरवाज़ा भी बंद कर दिया। दरवाज़ा बंद किया और ये तय था कि भाई आधे पौने घंटे के बाद आकर ले जाना। वो बंदे खुदा नीचे जो उतरा तो वो भूल गया कि मैं आगा को छोड़ कर आया हूँ, घर चला गया। घर चला गया, अब तो उसको सुबह को आना था, और आगा जितना भी चीखने चिल्लाने वहाँ से नीचे आवाज़ नहीं आने वाली, छत बहुत ऊंची है। सब बंद हो गया। जब ये सुबह को हरम आने लगा अजान के लिए, तो इसको याद आया कि मैंने आगा को तो भाई को बंद कर दिया। तो कहने लगा कि वो रोता पीटता घर से निकला, और मैं सोच रहा था कि जब मैं वहाँ ऊपर पहुँचूँगा तो नाउज बिल्लाह ताला कहीं ऐसा ना हो आगा जान दे चुके हूँ, क्योंकि बर्फ़ पड़ रही थी और उम्र भी ज़्यादा है तो बचने का इम्कान काफ़ी कम रह जाएगा। तो आगा जान अजीब बात है, वो कहता है कि मैं जब ऊपर गया तो वो रुकू में थे और उनकी कमर के ऊपर बर्फ़ जमी हुई थी और वो अल्लाह का जिक्र कर रहे थे। अब मैं आपसे एक बात पूछूंगा, इनको जिक्र में कुछ मिल रहा था या बगैर मिले कुछ कर रहे थे? ये दीन में है क्या? ये दीन देता क्या है? इसके चाहने वाले वो कुर्बान करते हैं दीन के नाम पर जो दुनिया में कोई कुर्बान नहीं कर सकता है। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ये हमें समझ में आना चाहिए। अगर ये हमें समझ में आ गया तो फिर यकीन मानो दीन पर अमल करना हमारे लिए, जिसको आप लोग और मैं मुहावरे में कहते हैं ना पीनट्स है, फिर हम खुद से करेंगे। फिर हमें किसी को कहने की ज़रूरत नहीं होगी कि भाई ये करो ये मत करो। अब ये एक मुश्किल बनी हुई है, जिस बच्चे को नमाज की आदत डलवानी हो पहले लठ लेके उसके पीछे पड़ जाओ, बार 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 बोलो पढ़नी है पढ़नी है, फिर कहीं जाके एक दफ़ा पढ़ेगा, क्यों ऐसा होता है? चलो बच्चों को छोड़ दो, अपने साथ मुसीबत बनी हुई है, अपने आप को कन्विंस करना मुश्किल बन जाती है कि भाई ये इबादत करनी है, और शैतान इधर कर रहा है उधर कर रहा है, और उसके बाद बड़ी मुश्किल से कहीं फंस फंसा के चलो अब तो आखिरी टाइम रह गया अब तो कर लो, क्यों ऐसा है? इसकी सिर्फ एक वजह, इनको दीन में कोई मज़ा आ रहा है, हमें वो मज़ा नहीं आ रहा। ये सबसे बड़ा चैलेंज है। ये जो हमारा मौजू है इस अशर मजलिस के लिए वो इससे नज़दीक है। मैं मौजू आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। और थोड़ा बहुत मैंने मौजू इसीलिए अर्ज़ भी कर दिया ताकि आप ये जुमला कहना मेरे लिए थोड़ा सा आसान हो जाए। हमारा मौजू ये है कि आज के ज़माने में, सलीस कर रहा हूँ, आज के ज़माने में दीन पर अमल करने में जो चैलेंजेस हैं हमारे सामने, चैलेंज क्या है? आप दीन पे अमल करना चाहते हैं, मैं दीन पे अमल करना चाहता हूँ, क्या मुश्किल है? और इस मुश्किल को जानना काफ़ी नहीं है, सिर्फ उसको हल भी करना है कि मैं मेरे लिए अमल करना आसान कैसे हो, मेरे लिए अमल करना आसान कैसे हो। तो मैं दो बातों के ऊपर अपने आप को फोकस करने की कोशिश करूँगा। नंबर एक, दीन पर अमल करने में जो इस वक्त मुश्किल आ रही है आज के ज़माने में, वो मुश्किलात क्या हैं, और वो चैलेंजेस बाज़ औक़ात हमारे अंदर हैं और बाज़ औक़ात वो चैलेंज हमारे से बाहर हैं, वो चैलेंजेस क्या हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर इन चैलेंजेस को ओवरकम करना है, दीन पर अमल करना है, तो हमें अपने साथ क्या करना होगा, किस रास्ते पे चलें तो दीन पर यह अमल करना आसान हो जाए। अच्छा, आप ये इसका मकसद क्या होगा? इसका मकसद ये होगा, मुमकिन किसी के जहन में आए कि भई आप ये कहेंगे ना कि हम सब जब दीन पे अमल करेंगे तो जन्नत पे चले जाएंगे। तो मुमकिन है कोई बच्चा मुझसे कहे मौलाना छोड़ें जन्नत वन्नत की बातें, अभी अब कुछ और कर लें। तो मैं उससे कहता हूँ नहीं, मैं जन्नत की बातें नहीं करूँगा, मैं अभी इस मकसद यहाँ तक नहीं जा रहा। अभी मैं सिर्फ एक बात कहूँगा, यहाँ तक आयो इमाम हुसैन की अज़ा तक आयो, सिर्फ एक बात बताना मुझे, बिल्कुल अवामी अंदाज में कहूँगा, इमाम हुसैन का एजेंडा कंप्लीट हो गया या इनकम्प्लीट है? अली अकबर ने जान दी है, अली असगर ने जान दी है,
एजेंडा पूरा हो गया है या अभी बाकी है? अगर एजेंडा बाकी है किसने पूरा करना है? गैर आए पूरा करे या हम पूरा करें? वल्लाहे अगर हमने पूरा नहीं किया गैर आके करेगा। ये ज़मीन पे बाकी नहीं रहेगा, ये खून सिर्फ ज़मीन पे गिरने के लिए नहीं गिरा है, ये आसमान पे जाने के लिए गिरा है। हम पूरा नहीं करेंगे कोई और पूरा कर देगा। दीन हमारा मोहताज नहीं है, दीन हमारा इंतज़ार नहीं करेगा। कौमें आती रहती हैं जाती रहती हैं, ये कौम नहीं करेगी। यस्तखलिफु रब्बी कौमन गैरकुम, तुम्हारी जगह मेरा रब एक और कौम को लेकर आएगा। कुरान करीम फरमाता है नबी की ज़बान से, मेरा रब एक और कौम को ले आएगा। तो आइज़ान मोहतरम, अल्लाह ने आपके और हमारे ऊपर एक एहसान किया है, हमें और आपको परचम अबुल फजल पकड़ा दिया है। मौला का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारे बच्चों ने भी कम से कम इस बात को समझ लिया है कि इस परचम को उठाना बड़ी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो मैं उनसे ये अर्ज़ करूँगा, बेटा ये परचम तो हमने उठा लिया है, लेकिन इस परचम के पीछे एक साहिब परचम भी है। परचम उठाना उस साहिब परचम तक लेकर जाए तो बात है, साहिब परचम वक्त का इमाम है, परचम का मालिक है, इस आलम का एक वारिस है। हमने अपनी ज़िंदगी इसी गम में गुजारी है और अपनी ज़िंदगी का हदफ यही बनाकर चलें कि वारिस हुसैन ने एक दिन आना। और मैं जितना भी अपना वक्त गुजारता जा रहा हूँ, मिसाल के तौर पर तकरीबन 40 साल हो गए मुझे तालिबे इल्म बने हुए, मैं तो हमेशा ये देख रहा हूँ कि हम हर गुज़रते हुए दिन से वारिस हुसैन के नज़दीक जा रहे हैं और नज़दीक जा रहे हैं। अब अगर खुदा न करे, नाऊज़ बिल्लाह ताला, उस दिन जिस दिन मुझे साथ देना था मैं एलिजिबल ना हुआ, मैं क्वालिफाई ना कर सका, तो माजरत चाहूँगा, मैं कहूँगा मेरे ऊपर लानत हो अगर मैं ना कर सका, खुदा की रहमत से दूर हो गया मैं। क्यों? ज़िंदगी इसी लिए गुजर रही थी और किस लिए थी? काम ही यही था, एजेंडा ही यही है, जीना मरना इसी पर है। तो आयज़ान मोहतरम, उनके जद्द अमजद भी इस दीन को लेकर आए, नबी के नवासे ने इस दीन पे कुर्बानी दी, उनके वारिस भी इसी दीन के लिए आएंगे। अगर हम कहीं और हुए नाऊज़ु बिल्लाह ताला, तो हमने क्या हासिल किया? ये वो चीज़ है जो हमसे कह रही है, दीन को समझो, दीन पे अमल करो, इतना अमल करो कि उनकी खिदमत के लिए तुम एलिजिबल हो जाओ, तुम क्वालिफाई कर लो। और ये हमारा टास्क है कि हम आपकी खिदमत में इस बात को कहें कि भाई आज के दौर में आप दीन पे अमल करना चाहते हैं, बैरियर्स क्या हैं, रुकावटें क्या हैं, चैलेंजेस क्या हैं, इन चैलेंजेस को आपने कैसे काउंटर करना है और किस तरीके से अपने दीन के ऊपर अमल करना है। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। और मेरा ख्याल है सबसे पहले बात यहाँ से शुरू करनी चाहिए कि भाई सबसे पहले ये अंडरस्टैंडिंग बनाओ दीन है क्या, क्यों इंपॉर्टेंट है। भाई जब तक यही पता नहीं चलेगा कि दीन है क्या, तो हम उसको वैल्यू कैसे देंगे? वैल्यू तो इंसान उस वक्त देता है जब उसको पता हो कि भाई ये क्या चीज़ है। भाई मैं आपको एक डिब्बा दिखाऊं, अपने हाथ में एक डिब्बा ले लूं और उससे क्या आपसे कहूं कि भाई इस डिब्बे के ऊपर आप दाम लगाएं, तो आप सबसे पहले मुझसे पूछेंगे मौलाना ये डिब्बा डिब्बा है या इसके अंदर भी कुछ है? अगर ये सिर्फ डिब्बा है तो हम वैल्यू लगाएंगे, दाम लगाएंगे डिब्बे की, अगर इसके अंदर कुछ है तो फिर हम दाम लगाएंगे उसकी भी जो इसके अंदर है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि भाई
मैं ये भी नहीं बता रहा कि डिब्बे के अंदर कुछ है या नहीं, आप दाम लगाएं, तो आप कहेंगे बस फिर डिब्बे का ही दाम लगाएंगे, इससे ज़्यादा कुछ दाम नहीं लगाएंगे, क्या पता खाली निकले। सबसे पहले आप ये जानने की कोशिश करो भाई ये दीन है क्या। अभी हम लोगों के जहन में क्या आया हुआ है, हमारे जहन में ये आया हुआ है दीन कुछ अहकाम है, ये करो ये ना करो, दीन में सिर्फ हुक्म है, ये करो ये ना करो, ये करो ये ना करो। अरे दीन की रियलिटी इसके पीछे कुछ और नहीं हो सकती, है क्या दीन। तो मैं इस बात को अर्ज़ करने के लिए आपकी खिदमत में एक मिसाल अर्ज़ करूँगा, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक बार फिर दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अल्हम्दुलिल्लाह लोगों से मिलने का मौका मुझे भी बहुत मिलता है, मैं दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जाता हूँ, दीन की खिदमत के नाम पर मुझे ये मौका मिलता है कि मैं जाता हूँ लोगों से मिलता हूँ तो उनसे पूछता हूँ। तो मिसाल के तौर पर कुछ लोग मुझे बताते हैं कि भाई ये आदमी जो है ना ये बिल्कुल ही एथीस्ट है, खुदा को नहीं मानता। फला आदमी जो है वो मिसाल के तौर पर शक में मुब्तला हो गया, वो कहता है शायद हम कोई चीज़ पहचान ही नहीं सकते। फ़लाँ आदमी इस तरह हो गया, फ़लाँ आदमी उस तरह हो गया, दीनदार भी मिलते हैं, अच्छे दीनदार मुत्तकी परहेज़गार सब मिलते हैं। तो मैं अपने जहन में एक बात पूछता हूँ, फ़र्ज़ करो कोई दीनदार नहीं है, ज़िंदगी गुजारेगा या नहीं गुजारेगा? ज़िंदगी तो गुजारेगा। ये जो ज़िंदगी गुजारेगा ये किन रियलिटीज़ की बेस पर गुजारेगा? फ़र्ज़ करो कोई शख्स दीनदार नहीं है, दीन नहीं मानता, अब दीन नहीं मानता ठीक है, नहीं मानता, ये बताओ ज़िंदगी गुजारने के लिए अहकाम, ज़िंदगी गुजारने के लिए गाइडेंस कहाँ से लोगे? सक्सेसफुल होना है या नाकाम होना है? एक आदमी मुझे नहीं मिला आज तक ज़िंदगी में जो कहे मुझे नाकाम होना है, सब कहेंगे मुझे कामयाब होना है। तो मुझे बताओ कामयाब होने का फार्मूला निकालोगे कहाँ से? तो बहुत सारे जवाब मिलते हैं, कोई ये कहेगा मैं जो सक्सेसफुल लोग हैं उनके एक्सपीरियंस से देखूंगा, कोई ये कहेगा कि मैं साइंस से गाइडेंस लूंगा, कोई ये कहेगा कि मौलाना वो जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं मैं जाकर देखूंगा उसमें लोगों ने क्या किया है कि वो कामयाब हो गए, ये सारे जवाब मिलते हैं। इन सबसे बढ़कर मेरे सामने एक और मुश्किल है, मुझे आपकी खिदमत में वो अर्ज़ करना है चंद मिनट के अंदर ताकि आपको मज़ीद ज़हमत में ना डालूँ और इस स्टेज से किसी तरीके से आपको तेज़ी से गुजार दूँ। एक बार फिर दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं सफ़र बहुत करता हूँ, कोरोना की वजह से थोड़ा कम हो गया था लेकिन अभी दोबारा शुरू कर रहा हूँ। तो जब मैं सफ़र करता हूँ तो मैं दो बैग्स तैयार करता हूँ, एक वो बैग तैयार करता हूँ जो जहाँ पे पहुँच कर रुकूँगा वहाँ मेरे काम आएगा, और एक वो बैग तैयार करता हूँ जो सफ़र के दौरान मेरे काम आएगा। तो एक हैंड कैरी है और एक बेल्ट पे मैं चेक इन करूँगा। दोनों में जो मैं सामान डालता हूँ वो क्या सोच कर डालता हूँ? ये सोच कर डालता हूँ कि मेरा सफ़र कितने वक्त का है और मुझे किन हालात से गुज़रना है। तो मिसाल के तौर पर अगर मैं आपके बुजुम्बुरा आ रहा हूँ तो मैं क्या ओवरकोट रखूँगा? ओवरकोट रख के क्या करूँगा यहाँ, यहाँ पे सर्दी है ही नहीं इतनी। अच्छा अगर मैं विंटर में कनाडा जा रहा होता ओवरकोट रखता। दूसरा मसला ये है कि भाई कितने दिन के लिए रहना है, 5 दिन रहना है, 10 दिन रहना है। हत्ता हैंड कैरी में मुश्किल आती है कि भाई आपका ट्रांजिट छोटा होगा या आपका ट्रांजिट लंबा होगा। तो ये सारी जो मैं तैयारी करता हूँ ये क्या सोच के करता हूँ? ये सोच के करता हूँ मैंने कहाँ रहना है, कितनी देर रहना है, वहाँ हालात क्या होंगे। यही होता है ना। अब मैं सिर्फ आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आप अगर जवान हैं तो आप अपनी तैयारी क्या सोच के करते हैं? आपको पता है कि आपकी ज़िंदगी में हालात क्या रहने हैं? एक और सवाल, ये पता है कि यहाँ के बाद क्या होना है?
अगर ये नहीं समझ में आया कि यहाँ के बाद क्या होना है और कोई नहीं बताने वाला, तैयारी कैसे करोगे? अगर यहाँ के बाद है और जो है वो 50,000 साल से भी ज़्यादा है, तो 50 साल की तैयारी करोगे, 50,000 साल की तैयारी करोगे, कहाँ की तैयारी करोगे? तो अगर कोई ये कहे मौलाना मेरे पास वक्त नहीं है मैं दीन के ऊपर काम करूँ, तो मैं उसको कहूँगा गारंटी से इसका मतलब ये, तुम ये कह रहे हो मुझे कोई तैयारी नहीं करनी, क्यों? तुम्हें पता ही नहीं तुम्हारे साथ होना क्या, तुम्हें पता ही नहीं कि तुम तैयारी किस ऑब्जेक्टिव के लिए कर रहे हो। सबसे पहले इसको सॉल्व करो, मरने पे ख़त्म होना या मरने के बाद बाकी रहना, सबसे पहले इसको सॉल्व करो। क्यों? अगर तुमने सॉल्व नहीं किया ना, कोई तैयारी नहीं हो सकती। आप मुझे एक टिकट दें मौलाना, ये 1-way टिकट है, आपने एक जगह पे जाना है और आप अपना बैग तैयार कर लें, मस्ट बैग ज़रूर तैयार करें, तो मैं आपसे पूछूंगा वहाँ मैंने कितने दिन रहना है, वैसे नहीं बता सकता आपको, वहाँ गर्मी होगी या सर्दी होगी नहीं बता सकता मैं आपको। अच्छा, मैंने अकेले रहना है, लोगों के साथ मिलकर रहना है, मैं कुछ नहीं बता सकता, लेकिन बैग ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। तो मैं उसको कहूँगा भाई तुम अहमक हो या मैं अहमक हूँ, मैं कहाँ से तैयारी करूँ जब तुम मुझे कुछ बता ही नहीं रहे? तो मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा, आप जवान हो माशाल्लाह, आपके अंदर एम्बिशंस हैं एजुकेशन के लिए, बिजनेस के लिए, फैमिली के लिए, सोसाइटी के लिए, सबसे पहले अपने आप से ये नहीं पूछो कि ज़िंदा कितने हो, कहाँ तक ज़िंदा हो, इसी दुनिया तक ज़िंदा हो या इसके बाद भी ज़िंदा हो, कम कहाँ है ज़्यादा कहाँ है, ये अपने आप से क्यों नहीं मालूम करना चाहते? और अगर ये मालूम नहीं कर पा रहे तो तुम क्या कर रहे हो ज़िंदगी के अंदर, क्या तुम्हारी तैयारी सही हो पाएगी? तो आयज़ान मोहतरम, मेरे पास जो दीन को समझने का सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि मुझे रियलिटीज़ चाहिए दीन के ज़रिए से। इसको थोड़ा सा अपने पास महफूज रखिएगा, मुझे दीन से रियलिटीज़ चाहिए, दीन मुझे रियलिटीज़ देते। क्या रियलिटी दे ये बताए, मैं यहीं पे ख़त्म हो जाऊँगा या इसके बाद बाकी रहूँगा, अगर बाकी रहूँगा वहाँ मेरी ज़िंदगी क्या होने वाली है? अगर दीन मुझे रियलिटीज़ दे दे और मुझे इसमें सक्सेस का तरीक़ेकार बता दे, तो इस दीन से बढ़कर कोई साइंस नहीं है। एक छोटी सी मिसाल और अर्ज़ करूँगा, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, साहब हम लोग अपने बच्चों के लिए बहुत तैयारियाँ करते हैं, ज़िंदगी भर यही कोशिश करते रहते हैं अपनी ज़िंदगी कैसी भी गुजर जाए बच्चों की ज़िंदगी बेहतर गुजरे, आइडियल हम लोगों के लिए यही रहता है। तो बच्चों के लिए क्या करें, बहुत सारे लोग जायदाद जमा करते हैं, जायदाद जमा करो जब हम बूढ़े हो जाएंगे ना तो हमारे बच्चों की प्रॉपर्टी काम आएगी। बहुत सारे लोग बिजनेसेस जमा करते हैं, कहते हैं हम बूढ़े हो जाएंगे ये बिज़नेस काम आएगा, हमारे बच्चों के काम आएगा। मैं अपने आप से एक सवाल पूछता हूँ, गारंटी है कि काम आएगा? जितने लोगों ने अपने बच्चों के लिए पैसे जमा किए वो सबके बच्चे उस पैसे से फ़ायदा उठा सके थे? नहीं, बहुत सालों की ज़िंदगी में ही पैसा ख़त्म हो गया था। जितने लोगों ने जायदादें जमा की उन सबके बच्चे अपने बाबों की जायदादों से फ़ायदा उठा सके थे? नहीं, छिन जाती हैं, रुट जाती हैं, बच्चे फिर भी रुल जाते हैं। कोई रास्ता बता सकता है मुझे कि अगर ये कर लो तो तुम्हारे बच्चों को कुछ नहीं होने वाला, कोई बता सकता? हाँ बता सकता, छोटी सी मिसाल कुरान करीम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक जगह पे पहुँचे, उन लोगों का हम तुम्हें दीन देने आए, उन्होंने कहा हमें दीन नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि भाई हम तुम्हारे काम आएंगे, हम तुमसे कुछ ख़रीदना चाह रहे हैं तो हम तुम्हें पैसा देंगे। उन्होंने कहा नहीं नहीं हमें तुम्हें पैसे भी नहीं, कुछ नहीं ख़रीदना, कुछ नहीं बेचना, जाओ यहाँ से, खाना तो दे दो कम से कम, पैसा दे रहे हैं। कहा नहीं हम खाना भी नहीं देंगे, जाओ। ये सब हो गया, थोड़ी देर में एक दीवार गिर रही थी,
गांव वाले भी देख रहे थे दीवार गिर रही, परेशान हो रहे थे कि दीवार गिर रही, कोई संभालने वाला नहीं। हज़रत खिज़र उठे और उन्होंने उस दीवार को सही करना शुरू कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा और कहा कि ऐ खिज़र, ये गांव वाले इतने, हमारे अल्फाज में, इतने नाअहल हैं, इन्होंने हमारे साथ ये सब कुछ किया, आप अगर इनकी दीवार बना ही रहे थे तो इनसे पहले थोड़ी सी उजरत तय कर लेते कि भाई हम तुम्हारी दीवार बनाएंगे, ये हमें दे देना। हज़रत खिज़र ने कहा कि भाई मैं आपको राज बता देता हूँ। राज क्या है? कहा इस दीवार के नीचे दो यतीम बच्चों के लिए ख़जाना रखा है, अगर ये दीवार गिर जाती ख़जाना निकल आता। ये बच्चे अपने ख़जाने का डिफेंड नहीं कर सकते थे, लोग लूट लेते। खुदा ने हज़रत खिज़र वलीउल्लाह को और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उलुल आज़म नबी को मजदूर बनाकर भेजा कि जाओ इन बच्चों के पैसे की हिफाजत करो, करो ये काम। मामूर हुए कि ये काम करें। और क्यों ये काम करें, खुदा ने क्यों करवाया? अब मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, कोई इंश्योरेंस कंपनी ये करवा लेगी? कोई दुनिया में काम नहीं करवा सकता जो खुदा ने उन दो यतीम बच्चों के लिए करवाया। क्यों करवाया? खुदा नमतार कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, काना अबू हुमा सालिहा, चूंकि उनका बाप सालेह इंसान था, हमने सब करवाया चूंकि बाप सालेह था। खुदा कह रहा है तुमने अपनी जिंदगी में बच्चों को बचाने के लिए बिजनेस पकड़ा है ना, तुमने इंश्योरेंस पकड़ा है, जायदादें पकड़ी हैं, दौलत पकड़ी है, डिग्रियाँ पकड़ी हैं, सब करते रहो तो तुम सब बेबस हो जाओगे, मैं अपने नबी को भेजूंगा तुम्हारे बच्चों के लिए अगर तुम सौले हुए। तीन ये देता है, तीन ये रियलिटीज़ दिखा देता है। मुझे यकीन से मैं आपसे कह रहा हूँ, दुनिया में कोई साइंस ऐसी कोई रियलिटी नहीं दिखा सकती जो तीन ये दे देता है। इस खातिर लोग दीन के लिए जान दे रहे हैं। और ये जो अजीमुशान वाक़या जिसके लिए आप यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएं, सैयदुश्शुहदा की शहादत, ये दीन की इससे बढ़कर हकीकत और क्या बताएगा कोई? 1400 साल से लोग सर पीट रहे हैं, खुदा का हुक्म नाफिज है। हमें दीन की इस गहराई तक पहुँचने की देर है। और ये वो कोशिश है जो हम करना चाहते हैं कि वह हम किसी तरीके से दीन की इस वाकईयत तक पहुँच जाएँ। दीन हमें क्या देगा? आज पहली मुहर्रम, अय्याम आज़ा का बाज़ाब्ता आगाज़, हकीकत यह है कि बहुत पहले हो चुका, शायद अज़ा उस दिन शुरू हो जाती है जब मुस्लिम कूफा में अकेले थे, अज़ा वहीं से शुरू हो जाती है, बल्कि शायद उससे भी पहले अज़ा वहाँ से शुरू हो जाती है जब इमाम हुसैन ने मदीना छोड़ा था। आज की जैसी शब में मसाइब अहले बैत अथार मुख्तस किए जाते हैं मदीने से इमाम हुसैन की रवानगी के लिए, हकीकत यह है कि हम जैसों के लिए बहुत सख्त है इसको तसव्वुर करना कि उस मौके पर क्या बीती होगी, क्या गुजरा होगा। आपने और मैंने शायद अपनी ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा लम्हा ना देखा हो, लेकिन हमारे पास रिवायात उस वाक़े की अज़मत को बयान करने के लिए कई वाक़यात, कई रिवायात मौजूद। मैं मुकर्रर अर्ज़ करता हूँ, बीबी उम्मे सलमा की रिवायत है हमारे पास कि फरमाया, जिस दिन सैयदुश्शुहदा मदीने से रुख़सत हुए, मदीना ऐसे रोया जैसे वफ़ात रसूल पर रोया था, हर शख्स आंसू बहा रहा,
क्यों लोग आंसू बहा रहे थे, किसके गम में आंसू बहा रहे थे? अभी तो करबला भी नहीं हुई है, अभी तो इमाम हुसैन जिंदा है। लेकिन सब इमाम हुसैन की तैयारी को देखकर आंसू बहा रहे थे, और सब जानते थे कि इमाम हुसैन का अपने नाना से एक वादा हुआ हुआ है। अल्लाह अकबर, ये बात बचपन से मशहूर थी। और हमारे पास रिवायत मौजूद है तीन शाबान के लिए, तीन शाबान की ज़ियारत सैयदुश्शुहदा की विलादत मुक़द्दसा के मौके के ऊपर जो ज़ियारत मौजूद है उसमें लिखा हुआ है, सलाम हो उस पर जिसकी विलादत से पहले उस पर गिरिया हुआ है। इमाम हुसैन का नाम रोने वालों के लिए नया नाम नहीं था, रोने वाले तो हजरत आदम के जमाने से रो रहे थे इमाम हुसैन पर। हमारे पास रिवायत मौजूद है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर खुदा से तोबा की तो अल्लाह ने तोबा का अंदाज सिखा दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को गोया हजरत जिब्राइल ने बताया कि तुम पांच नामों को लेकर खुदा से तोबा करो, खुदा तुम्हारी सारी चीज़ें माफ़ करेगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने वो पांच अस्मा, पांच मुकद्दस नाम बयान कर दिए रिवायात के मुताबिक, और एक मौके पर खुदा से इरशाद फरमाते हैं, खुदाया ये पांच नाम मैंने अदा किए हैं, इनमें एक मोहम्मद का नाम है सलामुल्लाह अलैह, एक अली का नाम है, एक फातिमा का नाम है, एक हसन का नाम है, लेकिन खुदाया जब मैं हुसैन के नाम पर पहुंचा तो मेरे दिल में ऐसा गम आया है, नहीं मानू इमाम हुसैन का नाम कैसा नाम था। अजी तो कितनी कुर्बानियां इमाम हुसैन के नाम लेने पर हो चुकी थी, ये बड़ी अजीब बात है। अल्लाह के नबी तशरीफ फरमा थे, अल्लाह के नबी के बेटे का नाम था इब्राहिम, नवासे इमाम हुसैन एक और जानू के ऊपर बैठे हुए थे, अल्लाह के नबी खुश होकर कभी इब्राहिम को देखते थे कभी इमाम हुसैन को देखते थे। गोया इस मौके पर जिब्राइल तशरीफ लाए, कहा है अल्लाह के नबी अल्लाह ने आपसे कुर्बानी तलब की है। कहा जिब्राइल कैसी कुर्बानी? कहा अल्लाह ने आपसे कहा है कि या इब्राहिम कुर्बान करें या हुसैन कुर्बान करें। रसूलल्लाह ने एक नज़र इब्राहिम को देखा, वाहिद बेटा, एक नज़र इमाम हुसैन को देखा और जिब्राइल से कहा जिब्राइल मैं अपने इब्राहिम को कुर्बान करूँगा। हज़रत जिब्राइल ने पूछा क्या है अल्लाह के नबी आपने इब्राहिम को क्यों कुर्बान किया? कहा इब्राहिम मेरा बेटा है, हुसैन फातिमा का बेटा है, हुसैन फातिमा का बेटा, फातिमा इसके गम में रोए मुझसे बर्दाश्त ना होगा, मैं सब को कबूल करूंगा। इमाम हुसैन की हस्ती वो हस्ती थी जिनके आने से पहले उनकी शहादत पे गिरिया था, जिनके नाम पर उनके लिए कुर्बानियां दी गई थी, और आज इमाम हुसैन नाना के रोजे के सामने खड़े। अजीब रिवायात हमारे पास मौजूद है, बयान करने वाले बयान भी करते हैं, मैं भी उसको अर्ज़ करूंगा आपकी खिदमत में। बयान करने वाले बयान करते हैं कि जब सैयदुश्शुहदा नाना के रोज़े के सामने पहुंचे तो नाना से कहा कि ए नाना आपकी उम्मत ने मुझे बहुत सताया, क्या मैं आपके साथ कब्र में आ जाऊं? नाना ने गोया वादा याद दिलाया कि हुसैन तुमने एक जिम्मेदारी को पूरा करना है, और वो कुर्बानियां सारी गोया याद दिला दी गईं और उसका वादा भी हो गया, सैयदुश्शुहदा ने सारे वादे कर लिए। ऐसे रवायत बयान करते हैं कि जब सैयदुश्शुहदा अपने नाना के रोज़े के सामने खड़े थे तो मजबूत कदम उठाते हुए नबी के रोज़े में दाखिल हुए,
उसके बाद अपने भाई के रोज़े के सामने आए और आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हुए अपने भाई के रोज़े की तरफ गए। लेकिन बयान करने वाले बयान करते हैं कि जब अपनी वालिदा के रोज़े के सामने आए तो अब आहिस्ता आहिस्ता नहीं बढ़े, ऐसे बढ़कर गए जैसे कोई बच्चा माँ की तरफ जाता है। अब अपनी माँ से अलविदा करने आए थे। ऐसे ये बड़ा अजीब लम्हा है, हम लोगों के लिए इसको समझना बहुत सख्त है कि सैयदुल शुहदा जैसा बेटा हो और फातिमा जैसी माँ हो, हम कैसे समझ सकते हैं। इमाम हुसैन अपनी माँ से अलविदा करने आए, क्या ये पहला अलविदा है? नहीं, इससे पहले भी एक दफा अलविदा किया था जब माँ का कफन तैयार हुआ था और हुसैन कफन के बराबर में खड़े हुए, फरमाए कि मेरी माँ पहले मुझे अलविदा करेगी। अमीरुल मोमिनीन से रिवायत है, फरमाया खुदा की कसम फातिमा के बंदे कफन टूट गए। निदाए कैबी आई कि हुसैन को माँ से जुदा कर दो अली, वरना आसमान टूट पड़ेगा। ये एक अलविदा था, आज एक और अलविदा, इमाम हुसैन अपनी माँ से अलविदा करने आए हैं। लेकिन अजीजों ये मामला ख़त्म नहीं हुआ है, अभी एक और वाक्य आएगा जब माँ हुसैन से अलविदा करने आएगी। जब इमाम हुसैन शब आशूर हलाल से कह रहे होंगे, अरे हलाल ये जो तुझे औरत के रोने की आवाज आ रही है, ये मेरी दुखियारी माँ है जो रो रही है। अला लानतुल्लाह अलल कौमि ज़ालिमीन व सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्यामन क़ल्बियन क़लबून मा जमा हुसैन।